हे गाइस, वेलकम बैक टू इन्फोटेक अथॉरिटी। दिस इज किमानंद। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं एक 2,33,000 का जो कंप्यूटर रिसेंटली बना था, जिसका वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया था। वो पीसी कैसे असेंबल हुआ था। स्पेशली आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि वो कैसे असेंबल हुआ था और कैसे वो बिल्ड हुआ था। दोस्तों, कुछ इस तरीके से जो पीसी बिल्ड हुआ था और पीसी बिल्ड होके रेडी हो गया है। तो अब मैं आपको इसका एक पूरा लुक दिखा देता हूं कि बिल्ड होने के बाद कैसा लुक इसमें आ रहा है। दोस्तों, मैंने आपको पूरा पीसी बिल्ड का वीडियो दिखाया। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। और मैं आपको दोबारा से बता दूं, ये जो पीसी बिल्ड हुआ था ये डिजिटल ओशन एरोप्लेस में बिल्ड हुआ था। अगर आपको भी इस तरीके का कोई पीसी बिल्ड करवाना हो या कोई कंपोनेंट परचेज करना हो तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।